हेलो दोस्तों, सभी दोस्तों को जय हिंद। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर से आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। एंड आई होप आप सभी लोग अच्छे से अपनी प्रैक्टिस वगैरह कर रहे होंगे, प्रिपरेशन कर रहे होंगे। CA/PFSM की जो भी न्यू वैकेंसी आई है, तो अब इससे बहुत सारे दोस्तों को कमेंट आ रहे थे कि CA/PFSM की जो टाइपिंग होगी उसकी प्रोसेस क्या है, किस प्रकार से टाइपिंग ली जाएगी और टाइपिंग कैसे करें, है ना। तो उसी की रिकॉर्डिंग बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो और वीडियो को लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करो। सो दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि टाइपिंग का बेसिक क्या होता है और टाइपिंग किस प्रकार से होगी SCM की पोस्ट पे, है ना। और इस बार BSF कंडक्ट कराएगी, तो BSF कराएगी तो थोड़ा ईजी है, बट CRPF जो टाइपिंग कराती थी वो बहुत ही हार्डेस्ट टाइपिंग मानी जाती थी। सो दोस्तों, इसमें आपको सब कन्फ्यूज़न दूर हो जाएंगे, जो भी कन्फ्यूज़न होगा। सो दोस्तों, सबसे पहले आपको 2 लैंग्वेज में टाइपिंग की आप कर सकते हो वहाँ पे टेस्ट के दौरान। सबसे पहले आप हिंदी में भी कर सकते हो और इंग्लिश में भी कर सकते हो। बहुत सारे दोस्तों के डाउट्स होते हैं कि दोनों में टाइपिंग करनी होगी क्या। नहीं, एक ही लैंग्वेज में करनी होगी, और या कि हिंदी में करो या कि इंग्लिश में। मैं प्रेफर करूँगा आप इंग्लिश में अभी सीखें, क्योंकि इंग्लिश इजी होती है और उसे आप जल्दी से सीख सकते हैं, है ना। कम समय में ज़्यादा आउटपुट मिल जाएगा। सेकेंडली बात करते हैं कि कितना स्पीड मांगी जाती है। तो इंग्लिश अगर आप करते हैं तो 35 वर्ड पर मिनट, एंड हिंदी करते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट मांगी जाती है। एंड फिर नेक्स्ट कन्फ्यूज़न आता है कि दोस्तों बैक स्पेस अलाउ रहेगा कि नहीं। BSF की टाइपिंग में जो BSF का अभी लेटेस्ट जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें बैक स्पेस अलाउ था, है ना। CRPF के एग्ज़ाम में नहीं हो रहा था, लेकिन BSF के एग्ज़ाम में अलाउ होता है, तो बैक स्पेस अलाउ देखने को मिल सकता है फिर भी। एंड नेक्स्ट किस सॉफ्टवेयर में टाइपिंग होगी, है ना। तो टाइपिंग MS वर्ड में आप सभी अभी स्टार्टिंग करें, और कहीं भी जो भी आपको पेज दिया जाएगा, है ना, आपको पेज दिया जाएगा एंड उसके अकॉर्डिंग आपको टाइपिंग करनी होगी। एक पेज दिया जाएगा, बोलेंगे कि यही पेज आपको पूरा टाइपिंग करना है, तो उस पेज को देख कर ही टाइपिंग करें, ना कि स्क्रीन पर देख के टाइपिंग करें। कई में से दोस्त क्या गलती करते हैं कि वो स्क्रीन पर देख के और पेज में देख के टाइपिंग करने में बहुत अधिक डिफरेंस है। इसीलिए आप अभी से टाइपिंग करें तो कोई भी पेज लें। आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाएं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा। वहाँ पे मैंने बहुत सारे मटेरियल सेंड किए, फिर सेंड कर दूँगा। उन मटेरियल को आप डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकलवाएं एंड फिर उसे आप टाइपिंग करें। आप देखोगे बहुत ज़्यादा इंप्रूव करेंगे। पहले आप बेसिक सीखो, होम रो, अपर रो, लोअर रो, है ना। पहले बिना देखे टाइपिंग करने की कोशिश करो दोस्तों। ये सब बातें हो गई, और मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात ये है कि अगर आप इसमें कितना गलती है, आई थिंक 5% गलती आप कर सकते हो ना। जैसे आप 350 वर्ड लिखे, उसमें से 15 या 15 गलती, या आई थिंक 350 का 5% निकालोगे तो कितना हो जाएगा, 16 गलती आप कर सकते हो। इसके एक्स्ट्रा किए, जैसे आपने 17 गलती की तो सीधे आपके 10 वर्ड माइनस हो जाएंगे। मीन्स अगर आपने 350 वर्ड की टाइप किया है और 17 गलती कर दी तो आपके 10 वर्ड माइनस हो जाएंगे। इससे क्या होगा कि आपकी स्पीड कितनी आ जाएगी, 34 की आ जाएगी, है ना। तो इस प्रकार से आपको अच्छे से एक्यूरेसी पे टाइपिंग करनी होगी। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, है ना। और आपको पेज देख के ही टाइपिंग करना है। और अभी आप अगर टाइपिंग स्टार्ट कर रहे हैं सीखना, तो बेसिक यही है कि आप होम रो, अपर रो, लोअर रो, इन सभी को बिना देखे टाइपिंग करें। फिर बेसिक चीज़ें टाइपिंग करें, है ना। आपको मैं टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, वहाँ मैं मटेरियल सेंड कर दूंगा आपको, कैसे टाइपिंग करना है, क्या करना है ना। और मेरी बहुत सारी टाइपिंग पर वीडियो है, आप उन्हें देख सकते हो। प्लेलिस्ट पे जाओगे, वहाँ पे टाइपिंग से फोल्डर बना रखा है, उस वीडियो से आपको बहुत सारी हेल्प मिलेगी। तो आई थिंक आप सभी को समझ में आ गया हो। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा। आप कमेंट करो, आप किस चीज़ पर डाउट आ रहा है ना। सो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद दोस्तों।